अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज जिस प्रोडक्ट का रिव्यू करवाएंगे वो है टेक्सकोल डीएम। टेक्सकोल डीएम में डेक्सामेथासोन शामिल होता है। डेक्सामेथासोन जो है ये खुश खांसी के लिए जो है इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा ये हिस्टामीन इनहिबिटर है। हिस्टामीन इनहिबिटर का काम ये होता है कि जो है एलर्जी नाक की हो, गले की, तो उस एलर्जी को कंट्रोल करता है और ये खुश खांसी के लिए बेहतरीन सिरप है। तरीका इस्तेमाल जो है 9 साल से ऊपर के बच्चों को ये सिरप इस्तेमाल करवाया जा सकता है। इसके अलावा ये सिरप 2-2 चम्मच सुबह, दोपहर और शाम को इस्तेमाल करवाएं।